वालेकुम वेलकम टू माय चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज फिर मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत सिंपल तरीके से जो है को दाल मखनी की रेसिपी लेकर आई हूँ कोशिश करती हूँ जितना हो सके आपकी जो है कुकिंग को इजी कर सकूँ इसके लिए जो है मैंने काली दाल ली थी इसको अच्छे से दो तीन पानी से धो के मिट्टी वगैरह होती है फिर इसको भिगो दिया था आधा घंटा पहले और लाल लोबिया एक मुट्ठी तकरीबन लिया था उसको भी छः घंटे पहले सोप कर दिया था और इसमें नमक शामिल किया है और जो है इसमें कुकिंग ऑयल शामिल किया ताकि जो है ये बबल्स बाजूक़ात होता है कि प्रेशर कुकर के ऊपर आने लग जाते हैं तो चूल्हा बंद करना पड़ता है सीटी हमारी सही से लगती नहीं है तो इसलिए बेहतर है कि आप एक चम्मच ऑयल शामिल कर देंगे तो दाल आपकी बॉयल नहीं होगी इसको प्रेशर कुकर लगा के दस मिनट के लिए इसको जो है अच्छे से भिगोई हुई है दस मिनट में बहुत अच्छे से ये हमारी जो दाल है वो गल जाएगी वेजिटेरियन के लिए बेस्ट रेसिपी है प्रोटीन से भरपूर इंडिया में ये जो है बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है अमूमन जो ख़ास मौके पर भी बनाई जाती है ये दावत वग़ैरह में भी दाल मखनी बहुत पसंद की जाती है ये देख सकते हैं दस मिनट के बाद बेहतरीन किस्म की जो है हमारी दाल सॉफ्ट हो चुकी है लाल लोभिया थोड़ा सा टेस्ट इसका बढ़ जाता है और भी ज़्यादा ये हेल्दी हो जाती है प्रोटीन से भरपूर हो जाती है इसको मैशर की मदद से अच्छे सा घोटा लगा लूँगी क्योंकि ये दाल मखनी है ये तड़के की तैयारी करते हैं इसमें मैं ऑयल डाल लिया तकरीबन ज़्यादा नहीं शामिल किया इसके क्योंकि मैं बटर शामिल करूँगी वाइट घर का बना हुआ बटर शामिल कर दिया इसमें साथ ही ताकि ये जो है हमारा बटर जले ना इसलिए कुकिंग ऑइल शामिल किया इसमें जो है लहसुन अदरक मैंने कुंडी में पीसा था वो शामिल कर दिया इसमें इसकी बुनाई करूँगी ताकि इसका अच्छा सा जो है अरोमा आना शुरू हो जाए आप देख सकते हैं इसकी बुनाई होना शुरू हो चुकी है इसके बाद मैंने जो है बहुत बेसिक से स्पाइसेस के साथ बहुत इन आपको मज़ा आ जाएगा बहुत यमी बन कर ये तैयार होती है ये रेसिपी ज़रूर ट्राया ट्राई किया क्या है कोशिश करती हूँ आपके लिए जितनी इजी हो सकता है आपकी कुकिंग कर सकूँ इसके बाद मैंने टमाटर को छिलका उतार के उनको अच्छे से जो है ग्राइंडर में पीस लिया था वो शामिल कर दिए हैं बेसिक से स्पाइसेस हैं किचन में हर किचन में मौजूद होते हैं कैप्शन में मिल जाएंगे आपको साथ ही टमाटर शामिल करने के बाद ये शामिल कर दिए ताकि उनकी भी बुनाई साथ ही हो जाए और ये नीचे जल जले भी ना टमाटर में जो है अपना पानी छोड़ा हुआ था तो ये बेहतरीन जैसे के के हमारे मसालों की बनाई भी हो जाएगी और टमाटर भी जो है अच्छे से बुन जाएंगे सारा मसाला देख सकते हैं आप इसका कलर चेक कर सकते हैं कितना खूबसूरत सा मसाले का कलर आया है आप ये ग्रेवी आप जो है तैयार करके भी रख सकते हैं इसको मटर पनीर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं तो इसमें मैं जो दाल घोटा लगाया था वो शामिल कर दी साथ में दाल ये देख सकते हैं हम कलर भी कितना खूबसूरत सा आ चुका है हमारा इसको अच्छे से मिक्स करूँगी अब हम बहुत जल्दी झटपट बनने वाली ये रेसिपी है तो इसमें बाकी जो मैंने मक्खन रखा था वो भी शामिल कर दिया एक क्रीमी सी हमारी जो है वो दाल मखनी बनकर तैयार होगी इसमें क्रीम शामिल कर दूंगी। दाल हमारी पहले गली हुई थी गोटा लगाया हुआ था उसको तो इसको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है बस जो बुनाई करेंगे वही है तो और पर इसमें क्रीम शामिल की है इसको शामिल करने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करूँगी क्रीम को भी क्रीम शामिल करने के बाद इसको ज़्यादा देर कुक नहीं करूँगी बस्करी का मिक्स करूँगी और चूल्हा जो है अपना बंद कर दूँगी ये देख सकते हैं आप बेहतरीन किस्म की हमारी दाल मखनी तैयार है इसको कुलचों के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं बहुत टेस्टी लगती है कुलचों के साथ चपाती के साथ भी नॉर्मल और चावल राइस के साथ भी इसको आप इंजॉय कर सकते हैं इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा ज़रूर ट्राई कीजिएगा बहुत सिंपल सी रेसिपी है ये देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर आप चेक कर सकते हैं थिकनेस इसकी इसमें मैं जो है गरम मसाला शामिल कर दूंगी तकरीबन वन फोर्थ और कसूरी मेथी इससे बहुत अच्छा इसका खुशबू आनी शुरू हो जाती है पता चल जाता है कुछ बनाया आपने इंशाल्लाह जब आप ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको जो है ये रेसिपी कैसी लगी है ये ऐसे ही जो है वो इसकी थिकनेस बेहतरीन है अब चूल्हा मैंने बंद कर दिया है ये ऐसी क्रीमी होती है जी दाल मखनी हमारी ये अब तैयार हो चुकी है हमारी आला किस्म की जो है ये टेक्सचर इसका चेक कर सकते हैं इसको सर्व करेंगे ऊपर से थोड़ा सा मक्खन और क्रीम से जो है इसको गार्निश कर देंगे आप इसको इंजॉय करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको आज की वीडियो कैसी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है तो अल्लाह हाफिज़